कल रात के 3 बजे बिहार में अचानक 20 ट्रेन रुक जाती है। 3:05 समय हो रहा था, 20 ट्रेन रुक जाती है। बिहार में तो भाई सब चोरी होती ही है, कभी रोड चुरा ले जाते हैं सब, तो कभी तालाब का पानी। इस बार ट्रेन के ऊपर जो 25,000 किलोवाट का तार है, उसमें से 100 मीटर तार काट के ले जाते हैं चोर, और उसका प्राइस है 1 लाख रुपए। पहले चोर मेन सप्लाई कट करते हैं, फिर 100 मीटर तार काट कर वैसे ही सप्लाई चालू करके चले जाते हैं। न जाने क्या होता, कौन मरता कौन जीता। पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है, देखिए कौन सामने आता है। और जानकारी के लिए मेरे इंस्टाग्राम आईडी को फॉलो कर लीजिए।